कहते हैं पत्रकारिता प्रजातंत्र का चौथा स्तंभ है, लेकिन देश के कुछ लोग इस स्तंभ को कमजोर करने की कोशिश करने में लगे हैं। इसका ताजा उदाहरण बल्लभगढ़ में देखने को मिला, जहां 8 अगस्त को कुछ बदमाशों ने एक खबर छापने पर पत्रकार को इतनी बुरी तरह पीटा कि वो बुरी तरह से घायल हो गया। इस रिपोर्ट को देखिए। बल्लभगढ़ में बदमाशों के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। इसी के चलते एक पत्रकार को अपना काम ईमानदारी से करना इतना महंगा पड़ गया कि आज वो अस्पताल में दर्द से कराह रहा है। 6-7 महीने पहले मैंने इसकी खबर छापी थी। ये सेक्स रैकेट और सट्टा चलाता है, तो उसके लिए मैंने इसको एक बार तो वैसे बोला था, फिर नहीं माना तो मैंने इसकी खबर लगा दी। इसी के रंज पाले हुए था ये, और कल मौका देख के मुझे अकेला देख के उन्होंने लाठी डंडों से मेरे साथ हमला कर दिया। वहीं पुलिस ने घायल पत्रकार हरेंद्र स्वामी का बयान लेकर आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी है। ये कल शाम करीब 10:30 बजे की घटना है। पत्रकार हैं आपके हरेंद्र स्वामी, उन्होंने शिकायत दी कि वो शाम को ड्यूटी से घर आने के बाद खाना खा के टहल रहा था, तो उन्हीं की दूसरी गली में रहने वाले किसी व्यक्ति ने उसके साथ बातचीत करके उल्टा सीधा बोला और उसके साथ गाली गलौज किया, जिस पर विरोध करने पे वो अपने परिवार के 2-3 सदस्यों को लेकर उसके साथ मारपीट की है, जिसमें उसके सर में और हाथ पे चोट लगी है। और इस संबंध में जो शिकायत दी है उसी के आधार पर हमने मुकदमा दर्ज कर लिया है सादर संगत थाने में, और आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करते हुए कानूनी कार्रवाई के अनुसार हम उनको आज अरेस्ट कर लेंगे। पत्रकारों को समाज में हो रहे अपराध के खिलाफ बेबाकी से आवाज उठाने का अधिकार मिला है। ये एक पत्रकार का फर्ज है कि वो जनता तक हर जरूरी खबर पहुंचाए, लेकिन जब इस तरह की वारदातें होती हैं, तो सवाल ये उठता है कि पत्रकार और उसकी स्वतंत्रता का इस तरह से हनन होना क्या प्रजातंत्र का अपमान नहीं है? बल्लभगढ़ से खबरें अभी तक के लिए प्रेम खान की रिपोर्ट।